अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं हर्बलिस्ट इसहाक फर्रुख। आज की वीडियो उन बहन भाइयों के लिए जिनको छींकें बहुत आती है। व्हाट्सएप पर एक मैसेज आ रहे थे, 2-3 दिन से एक फीमेल है, वो मैसेज कर रही, पता नहीं किस इलाके से मैसेज कर रही कि आप हमें ये बताएं कि कैसे ठीक हो सकता है कि छींकें बहुत ज्यादा आती हैं। मैं उनको कोई ट्रीटमेंट नहीं बता रहा था, उसकी वजह थी कि मैं क्यों नहीं बता रहा था। इस वीडियो को देखने के बाद आप खुद देख लेंगे कि छींकें कभी भी एक तरह से नहीं आती। जब तक छींकों की रीजन दूर ना हो, वजह दूर ना हो, कभी भी छींकें नहीं आती, बेशक कुछ भी कर लिया जाए। तो इसलिए मैं उनको नहीं बता रहा था, लेकिन प्रॉब्लम है सागर वो पूछ रहे थे तो मुझे ट्रीटमेंट तो आप बतानी है, तो मैं तफसील के साथ बता रहा हूं। इसलिए प्लीज आप मेहरबानी फरमाइएगा, इन बातों को जरा गौर से सुन लीजिएगा और उसके अकॉर्डिंग टू ट्रीटमेंट कीजिएगा। इंशाअल्लाह ताला अजीज छींकें जितनी भी किसी को आती होंगे रुक जाएंगे। नंबर 1 तो ये मैंने पहले बताया कि वीडियो को गौर से सुनेंगे तो फिर आप कोई गलती नहीं करेंगे, लेकिन अगर आपने कहा बस ट्रीटमेंट तो फिर आप कभी भी इसके साथ ठीक नहीं हो सकते। गौर से सुनिएगा, इंशाअल्लाह छींकें ठीक हो जाती हैं। नंबर 1 तो ये कि अगर छींकें आती हों, पानी की तरह सुबह उठे छींकें आई और पानी निकल रहा है नाक से और कोई जलन नहीं हो रही, नाक में कोई जलन नहीं हो रही है, लेकिन जिस्म भी दर्द करता है, थकावट भी होती है, कोई काम करने को दिल नहीं चाहता है, बहुत नकाहत होती है, बीपी हाई नहीं रहता, इवन के लो रहता है, तो इसकी ट्रीटमेंट जो है पानी की तरह नाक से जब छींकें आती हैं तो पानी चलना शुरू हो जाता है, सर में भी दर्द होती है, जिस्म भी भारीपन होता है और दर्द होती है, थकावट बहुत ज्यादा होती है और बीपी लो रहता है और पेशाब ज्यादा आता है। नोट करते रहिएगा जो मैं बातें बता रहा हूं, गलत ट्रीटमेंट करेंगे आप जिम्मेदार होंगे, मैं नहीं। तो आपने अतरीफल उस्तखदूस बाजार से ले ले, माजून होगा वो। लेकिन अगर माजून आप टेस्ट उसका बिटर सा होता है, अजीब होता है टेस्ट, क्योंकि उसमें त्रिफला होता है तो उस वजह से उसका टेस्ट अच्छा नहीं होता। अगर आप बड़े हैं तो उसका आधा चम्मच सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें। लेकिन अगर आप अतरीफल उस्तखदूस इस्तेमाल नहीं करना चाहते, आप कहते हैं कि हमें उसका टेस्ट अच्छा नहीं लग रहा, तो इसी का नुस्खा आपको नेट से मिल जाएगा, अतरीफल उस्तखदूस का। आप सिर्फ वो चीजें लें और उसको पाउडर बना के, बड़े हैं तो 1000 mg का कैप्सूल सुबह दोपहर शाम, अगर आपका 10-15 साल की एज है तो 500 mg का कैप्सूल सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह ताला जी छींकें रुक जाएंगी। दूसरी सूरत, सुबह उठते हैं छींकें आती हैं, लेकिन जो पानी आता है उसके साथ पानी आने से जलन होती है। गौर से सुन ले, पहले जलन जो आ रहा था पानी, उसके साथ जलन नहीं हो रही थी, पानी की तरह पानी आ रहा था, लेकिन इसके साथ पानी तो आता है, छींकें आती हैं, लेकिन साथ जलन होती है। पेशाब कम आता है, इतना ज्यादा खुल के नहीं आता तो बार बार है, लेकिन थोड़ा आता है। कंधों के अंदर दर्द होती है, मुंह का जायका कड़वा रहता है, दिल की घबराहट होती है, चक्कर आते हैं। ऐसी सूरत में आपने अतरीफल उस्तखदूस इस्तेमाल नहीं करना। अगर ऐसी सूरत में आपने अतरीफल उस्तखदूस इस्तेमाल किया तो आपका उल्टा नुकसान होगा। तो इसमें आपने जो ट्रीटमेंट करनी है वो क्या करनी है, आपने सुहागा सफेद 100 ग्राम, मलठी 100 ग्राम, रहमत खताई 130 ग्राम, बकड़ा तलाम 50 ग्राम, सदफ मरकब 20 ग्राम। अब इसको आप कम कर लीजिएगा क्योंकि ये आपके ज्यादा हो जाएगा, बेशक आधा कर लेना, लेकिन मैंने आपको लिखवा दिया। अब इसी की रेशो 50% भी आप कर सकते हैं। तो इसका आपने कैप्सूल बना के सुबह दोपहर शाम खाने के बाद इस्तेमाल करना है। 1000 mg का बड़ा कैप्सूल जो 1000 mg का है, तो सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करना है, ठीक है जी। और इसके साथ आप परहेज करेंगे, गर्म ग़िज़ाएं नहीं खाएंगे, जैसे चिकन है ब्रोस्ट नहीं खाएंगे, सालन चिकन का खा सकते हैं,
अंडा नहीं खाएंगे, बड़ा गोश्त नहीं खाएंगे और तेज मिर्च मसाले जंक फूड्स वगैरह नहीं खाएंगे, इंशाल्लाह छींकें आपकी खत्म हो जाएंगी। लेकिन अगर आपको पानी की तरह छींकें आ रही हैं और उसके अंदर कोई जलन नहीं हो रही है, तो फिर आपने ठंडी ग़िज़ाएं इस्तेमाल नहीं करनी, जैसा कि सवैयां नहीं खाएंगे, मीठी ग़िज़ाएं हलवा वगैरह है ऐसी चीजें नहीं खाएंगे, मिठाई नहीं खाएंगे, आइसक्रीम नहीं खाएंगे, ठीक है। फिर आप समोसे नहीं खाएंगे, पकौड़े खा सकते हैं और घर के बनी हुई हो चने की ज्यादा चीजें बनी हुई वो इस्तेमाल कर सकते हैं। अब तीसरी सूरत ये होती है कि नाक के अंदर गदूद बने हुए होते हैं, नाक के अंदर दोनों तरफ या एक तरफ गदूद बन जाते हैं और वो सूजे हुए होते हैं। अगर ऐसी सूरत हो तो छींकें फिर भी आती कि नाक के अंदर गदूद है, और जब तक वो गदूद खत्म ना हो तब तक छींकें नहीं रुकती, और गदूदों की ट्रीटमेंट इतनी आसान नहीं होती। आप उसके अंदर ये जो मैंने सुहागा और मलठी ये कहा है, ये इस्तेमाल करेंगे, इसको इस्तेमाल करेंगे 1000 mg सुबह दोपहर शाम। अगर बच्चा है तो कम कर दें, अगर छोटा बच्चा है 7-8 साल का बच्चा है तो 250 mg बना दें उसको, ये इस्तेमाल करेंगे। और साथ उसको लेस पापड़ वगैरह मना करवा देना। नाक में डालने के लिए इसके लिए अब मैं अलग वीडियोस पर बना सकता हूं, क्योंकि जो लंबा चौड़ा काम है समझाना इसका, तो इसलिए तीनों की सूरत हाल जो है वो अलग अलग है। अब आप खुद देखेंगे और मेरे ख्याल में खातून आप नाराज नहीं होंगी कि हम आपको जवाब नहीं दे रहे थे। उसकी वजह यह थी कि इसके साथ तफसील से समझाया जाए, क्योंकि मैं अगर आपको यह कहता, कोई भी नुस्खा बताता कि ये आप इस्तेमाल करें, और अगर आप वो इस्तेमाल करती आपका उल्टा नुकसान होता, तो आपने कहना था ये बंदा भी डफर है कि इसकी दवाइयों से आराम नहीं आता। लेकिन मेरी कोशिश ये है कि मैं जितना हो सके वो इंसानियत का भला करूं। शिफा अल्लाह देता है, लेकिन मैंने अपने ताई पूरी कोशिश की कि जो छींकें आने की वजूहात होती हैं वो मैंने तफसील से बताई, ठीक है। अगर कोई भी सूरत हाल हो गए इसके मुताबिक इलाज करें, मेरा रब रहमत फरमाएगा, इंशाल्लाह आपकी छींकें खत्म हो जाएंगी। थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफ़िज़।